तो मैं सीखने आया हूँ। जब मैं उसे सीखूं तो मैं अपने जीवन में उसको अप्लाई करने पाऊँ, क्योंकि तेरे वचन में लिखा है परमेश्वर कि अगर हमें लाइफ को बदलना है, आनंद का जीवन जीना है, तो हमें परमेश्वर के राज्य की खोज करनी होगी। और खुदावंद, मैं उस खोज में जुड़ा हूँ और मैं ये चाहता हूँ वो आज से सुनना शुरू करें। लोगों के हस्बैंड्स नहीं बदले, वो बदलने शुरू हो। ऐसी सामर्थ परमेश्वर आज हमें देगा। अपने हाथों को ऊपर उठाओ, मांगो उस परमेश्वर के सन्मुख, बोलो परमेश्वर मैं तैयार हूँ तेरी सामर्थ को देखने के लिए, तेरे मसे को देखने के लिए और अपने साथ लेकर जाने के लिए और अपनी लाइफ में उसका यूज करने के लिए मैं तैयार हूँ परमेश्वर। खुदावंद तेरा अनुग्रह आज मुझ पर हो। अपने हाथों को ऊपर उठाओ। मैं देख रहा हूँ पवित्र आत्मा मुझे बता रहा है कि यहाँ पे एक बहन मौजूद है जिनके जीवन में शैतान बहुत अटैक करता है। वो जब भी सोती है उनको सोते समय शैतान अटैक करता है। अपने हाथों को ऊपर उठा लो। परमेश्वर का आत्मा आज आपको आजाद करने के लिए जा रहा है। उसका परमेश्वर का आज आपके ऊपर उतरेगा। यीशु बाइबल में लिखा है कि जैसे एलिया ने परमेश्वर का नाम लेकर बारिश को बंद किया, आज वैसे ही आप परमेश्वर का नाम लेकर अपनी लाइफ में दुखों को बंद करेंगे। यीशु के नाम से परमेश्वर ने आपको अथॉरिटी दी है, अधिकार दिया है। आज उस अधिकार का हम प्रयोग करेंगे। बोलो जितनी भी अंधकार की शक्तियां मेरे जीवन में है, जितनी भी शैतान की ताकतें मेरे जीवन में है, इसी के सामर्थ्य नाम आज और इसी वक्त मैं अपनी लाइफ से उनको बाहर निकालता हूँ और मैं उनके हर एक रास्ते को बंद करता हूँ कि वो मेरे जीवन में आने ना पाए। वचन में लिखा है कि परमेश्वर आपके वचन ने कहा है कि एलिया ने आसमान को बंद किया कि बारिश ना आए, और ऐसा ही हुआ। आज मैं अपनी बॉडी में जितनी भी बीमारियां हैं उन्हें खत्म करता हूँ और दोबारा कभी वापस ना आए। मैं प्रार्थना करता हूँ यीशु के नाम से, सारी अंधकार की शक्तियाँ, सारी शैतान की ताकतें, सारी शैतान की शक्तियाँ जितनी मेरे जीवन में कार्य करती हैं, मैं यीशु के नाम से खत्म हो गए। यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम से खत्म हो गए। बोलो मैं डांटता हूँ, कमांड करता हूँ हर अंधकार की शक्ति को, हर शैतान की ताकत को जो मेरे जीवन में कार्य करती है। बोलो मैं डांटता हूँ। जितने भी मेरे भाई बहन यहाँ पर मौजूद है, अगर आपको कहीं भी पेन है, अपने हिस्से पे हाथ रखो। राइट नाउ पवित्र आत्मा आपको छू रहा है, वो पेन जा रही है। और मैं देख रहा हूँ आपकी कमर की पेनों को जाते हुए, जो अभी तो छोटी है, पर परमेश्वर का आत्मा मुझे दिखा रहा है अगर ये नहीं गई तो आने वाले समय में बड़ा रोग बन सकती है। और परमेश्वर का आत्मा आपको उससे आजादी दे रहा है। और मैं देख रहा हूँ चेस्ट की पेन को खत्म होते हुए, मैं देख रहा हूँ पेट के दर्दों को खत्म होते हुए, और आपकी रसोली और गिल्टियों को गायब होते हुए परमेश्वर का आत्मा आपको टच कर रहा है और आप आजादी को पा रहे हैं यीशु के नाम से। आप आजादी को पा रहे हैं यीशु के नाम से, और परमेश्वर का आत्मा आपको फ्री कर रहा है। आप फ्री हो चुके हैं, आप फ्री हो चुके हैं। मैंने कहा आप आजाद हो चुके हैं। खुदावंद का आत्मा आपको आजाद कर चुका है। हालेलुया, हालेलुया। ये सब अपने हाथों को ऊपर उठाए, बोलो परमेश्वर आज जो भी मैं सुनूं मेरे जीवन में ये सोगुना फल फले। प्रभु जी मैं सुनने वाला नहीं, इस पर चलने वाला बन, ताकि खुदावंद तेरी मर्जी को पूरा कर सके। यीशु के नाम से सब बोले आमीन। हालेलुया। बैठ जाए।